पंकज जी, आपको किसी ने याद किया है, प्लीज अपना फोन उठाइए। पंकज जी, आपको किसी ने याद किया है, प्लीज अपना फोन उठाइए। पंकज जी, आपको किसी ने याद किया है, प्लीज अपना फोन उठाइए। पंकज जी, आपको किसी ने याद किया है, प्लीज अपना फोन उठाइए। एक दिन मेरे पापा को किसी ने कहा कि अपने बच्चे पर लगाम लगा दो। पापा ने कहा, लगाम घोड़े पर लगाई जाती है, शेरों पर नहीं।